नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी जॉब ऑल टाइप में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो हम देखने वाले बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसको हम जानते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर बेल्ट्रॉन, जो वैकेंसीज निकालती है बेल्ट्रॉन डाटा एंट्री ऑपरेटर, जिसके संबंध में जो वैकेंसीज 2024 में निकल के आई थी, इसका एग्ज़ामिनेशन कंडक्ट हुआ था 2024 में। वो एग्ज़ामिनेशन कैंसिल हुआ है दोस्तों। तो क्या क्या इसमें नोटिस में आया है, ये हम सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे, तो आप हमारे साथ लास्ट तक के बने रहें। और इससे पहले बताना चाहेंगे कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, ताकि पल पल की ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, हमारा वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि इस नोटिफिकेशन में बहुत ही महत्वपूर्ण निर्देश दिया गया है उन लोगों को जिन लोगों ने बिहार बेल्ट्रॉन में जिसने डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एग्ज़ामिनेशन दिया था, उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही बड़ी सूचना है। तो इस वीडियो को शुरू से और अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम देखते हैं। यहाँ पे बताया बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड, बिहार सरकार का उपक्रम है जो बेल्ट्रॉन, उसके द्वारा बताया गया है। यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं कि डाटा एंट्री ऑपरेटर अभ्यर्थियों को कंप्यूटर आधारित पुनः परीक्षा 2024 के संबंध में, मतलब दोस्तों यहाँ पे बताया कि आपका एग्ज़ामिनेशन को रद्द कर दिया गया है। हम आगे देखेंगे, लास्ट तक के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है। बताया गया निगम द्वारा पूर्व में पत्रांक इतना है 2024 दिनांक 4/11/2024 द्वारा जारी सूचना को निगम के वेबसाइट पर उपलब्ध है कि क्रम में सूचित किया जाता है कि बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड बेल्ट्रॉन के द्वारा आयोजित डाटा एंट्री ऑपरेटर सीबीडी परीक्षा 2024 के दौरान दिनांक 7/10/2024 को सुबह झांसी डिजिटल सेंटर पटना में आयोजित दोनों शिफ्ट की परीक्षा MCQ टेस्ट प्लस टाइपिंग टेस्ट, यहाँ पे बताया कि MCQ टेस्ट जो आपका हुआ था, मतलब एग्ज़ामिनेशन हुआ था, साथ ही में जो टाइपिंग हुआ था उसके बारे में बताया गया कि एवं दिनांक 7/10/2024 एवं 8/10/2024 को आयोजित बिहार के सभी केंद्र के केवल टाइपिंग टेस्ट को रद्द किए जाते हैं। बताया गया है, यहाँ पर समझने का फेर है कि आपको बताया गया है, पूरे तरीके से अच्छे से समझ लीजिए कि पटना में जो झांसी डिजिटल सेंटर पटना में जो सेंटर था, जो कि 7/10/2024 को परीक्षा 2 शिफ्ट में आयोजित हुई थी, उसका MCQ टेस्ट तथा आपका टाइपिंग टेस्ट दोनों को रद्द किया जाता है, सिर्फ उसी सेंटर का और दोनों शिफ्ट का। ठीक है, यहाँ तक तो समझ गए हैं। और यहाँ पे अब बताया गया है कि यहाँ पे MCQ टेस्ट एवं इतना बताया कि आयोजित बिहार के सभी केंद्रों की केवल टाइपिंग टेस्ट, उसके बाद बिहार के जितने भी केंद्र में टाइपिंग टेस्ट ली गई थी, ठीक है, उसके बारे में बता रहा है कि टाइपिंग टेस्ट को रद्द किए जाने के फलस्वरूप इन दिनों की परीक्षा के विरुद्ध पुनः परीक्षा दिनांक 30/11/2024 को निम्न रूप से आयोजित की जाएंगी। दोस्तों, आपका एग्ज़ामिनेशन जो हुआ था वो तो ठीक है, बस आपको टाइपिंग दोबारा देना पड़ेगा बिहार के किसी भी इस झांसी डिजिटल सेंटर को छोड़कर बाकी जो भी सेंटर पे आपने एग्ज़ामिनेशन दिया, जिसका एग्ज़ामिनेशन को जो टाइपिंग है उसको कैंसिल किया जाता है, फिर से आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद बताया गया यहाँ पर कि सेंटर के नाम जहाँ की परीक्षा रद्द होने का फलस्वरूप पुनः परीक्षा आयोजित होगी। यहाँ पे बताया गया कि जैसे डिजिटल सेंटर पटना आपका सेंटर है, जो कि दोनों शिफ्ट का एग्ज़ामिनेशन को MCQ टेस्ट तथा टाइपिंग टेस्ट दोनों को कैंसिल किया गया है, जिसका पुनः परीक्षा की तिथि 30/11/2024 रखी गई है। इसको ध्यान में रखिएगा। दूसरा बताया गया पॉइंट में कि बिहार के सभी सेंटर में जो एग्ज़ामिनेशन कंडक्ट कराया गया था वो तो एग्ज़ामिनेशन रहेगी, साथ ही में जो आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसको रद्द किया जाता है और आपका एग्ज़ामिनेशन होने वाला है कितना, 30/11/2024 को केवल टाइपिंग टेस्ट होगा
और 10/7/2024 और 8/10/2024 इस दोनों तिथि में जिनका एग्ज़ामिनेशन हुआ था, जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया था, उन्हीं का केवल यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होने जाना है। चलिए आगे बताया जाता है कि अभ्यर्थी को निर्देशित किया जाता है कि पुनः परीक्षा से संबंधित एडमिट कार्ड सृजन के लिए निगम के आधिकारिक वेबसाइट बताया गया यहाँ पे को देखते रहें। निगम के वेबसाइट पर इसके पुनः परीक्षा की निर्धारित तिथि के करीब 1 सप्ताह पूर्व लिंक के माध्यम से प्रभावित अभ्यर्थियों द्वारा एडमिट कार्ड डाउनलोड किया जा सकेगा। आपका ये एग्ज़ामिनेशन यहाँ पे 30/11/2024 को है। इससे 1 सप्ताह पूर्व ही आपका एडमिट कार्ड का लिंक वहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा और यहाँ से आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाइएगा। और उसके बाद में बताता है पुनः परीक्षा संबंधी समस्या हेतु कि सभी कार्य दिवस पे आप 10 बजे से लेकर के शाम 5 बजे तक हेल्प डेस्क वहाँ पे एक नंबर भी प्रोवाइड कराई गई है, जिस पे आप कॉल करके आप सारी जानकारी वहाँ से भी ले सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही। हमारा वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करें। तब तक के लिए इतना ही। धन्यवाद।